कभी भी सेल्फ में अगर ऐसा आवाज़ आए ना तो देखिएगा इस समय क्या करना है। पहले हमें सेल्फ को खोल लेना है। सेल्फ को खोलने के बाद जो है ना अच्छी तरीके से हम साफ़ कर देंगे हर एक चीज़ को, गरारी को, सेल्फ आर्मेचर को पूरी चीज़ को जो है ना अच्छी तरीके से साफ़ कर देंगे। इसका सेल्फ कार्बन भी ख़राब था तो हमने सेल्फ कार्बन भी चेंज किया है। चेंज करने के बाद जो है ना इसका अब साउंड सुनिए, साउंड कितना स्मूथनेस है। देखिएगा इस सेल्फ में जो है ना कोई आवाज़ नहीं है, एकदम साउंडलेस सेल्फ है और बहुत ही ज़बरदस्त बनेगा।